आज भी इंडिया में पहुंचा है दलाली का काम करना चाह रहे हैं। मिर्जापुर के 3 बार विधायक सांसद रमेश चंद्र बिंद जी बस कुछ क्षणों में गिलटी चौराहे में आने वाले हैं। आप सबसे अनुरोध है ज्यादा से ज्यादा संख्या में उनका स्वागत करें और इंडिया अलायंस को जिताने का काम करें। भ्रष्टाचार को मिटाना है, भ्रष्टाचार को मिटाना है तो इंडिया गठबंधन को जिताना होगा दोस्तों। लोकतंत्र को बचाना है तो दोस्तों तो इंडिया अलायंस को जिताना होगा। शिक्षा, स्वास्थ्य पे, रोजगार पे काम करना होगा, भ्रष्टाचार पे वोट करना होगा तो इंडिया अलायंस पे वोट करना होगा दोस्तों। अखिलेश यादव जो काम कर रहे हैं उत्तर प्रदेश में वो आम आदमी पार्टी के सहयोग से भी आम आदमी पार्टी इंडिया